मैं कानपूर गाही रहने बाला हूँ और अभी एक साल हुआ मुझे कानपूर आए मैं नौ साल बाहर रहा हूँ बिना किसी के support के तो कुछ तुनाना चाहूँगा सजी है मैं फिल तो बैठ जाओं क्या तेरे साथ जाम पे जाम लड़ाओं क्या और क्या कहा तू मेरा अपना है मुझे बरवाद करने वाला कोई अपना था कहो तो नाम बताओं क्या सजी है मैं फिल तो बैठ जाओं क्या तो लोग बोलते हैं कि हमेशा शुनाया कि तुम लड़के हो तुम सब सब सैन कर लोगे तुम क्यों ने हो बाइब तुम तो लड़के हो ना जुड़के हो, तु już अब यह बात कहने से फोड़ा डरता हूं, हाँ आ एक लड़का हो हजार खुआब रखने वाले अब एक नई टिशर्ट लेने से कतराते हैं हम लड़के हैं भाई साफ खुद के अर्मानों को कुचल के अपना घर चलाते हैं खामे हैं और एक उस चीज़ पे है कि कभी किसी से महबबत हो जाए और वो नहीं मिलती है देलू उसकी साधी होती आपको पता चला है तो आप पी क्या बीत्रे वो है कि वो महबबत है मेरी वो महबबत है मेरी पर महंदी किसी और के नाम की लगा बैठी है जो इश्क के इश्क के बताती थी मुझे किसी गैर को गले लगा बैठी है और यारो कोई मुझे वहां तक छोड़ाओ, यारो कोई मुझे वहां तक छोड़ाओ, सुना है आज साधी है उसकी, और वो खुद को दुलहन की तरह सजा बैठी और एक चीज यह बहुत जली आज की जनरेशन में कि महभबत की नाम पे सिभ जिस्ट तो उसपे है यह कि सच क्या है इसका थोड़ा सा कोशिस की उसको, तो हलकी हवा चली और बारिश होने लगी हलकी हवा चली और बारिश होने लगी, इश्क-इश्क में जिस्म को पाने की साजिस होने लगी वो जुग गई अपनी महबत के आगे और उधर ने जिसम से खेलने की तैयारी होने लगी और एक ये है कि कुछ गल से असी भी होती है सबके लिए नहीं है है कि खुद कुछ भी करें चलता है लेकिन लड़का कुछ नहीं करना चाहिए तो उस पे है इश्क प्यार वफा इश्क प्यार वफा देखो वो क्या क्या चाहती है इश्क प्यार वफा देखो वो क्या क्या चाहती है खुद बेवफा है और मुझसे वफा चाहती है और ये किये है कि चलो जूट की दिवाल से एक मकाँ बनाते है चलो जूट की दिवा से एक मकाव बनाते हैं इश्क के प्यार वफा इनको कहीं दूर छोड़ाते हैं और प्यार में सिफ प्यार किसको चाहिए प्यार में सिफ प्यार किसको चाहिए चलो इसमें ना थोड़ा जिसम का बैपार मिलाते है और एक यह है कि एक रिलेशन ऐसा भी होता है कि आपके वो बहुत करीब आती है पर अकेले में तो उस पर यह है ये तेरा कैसा इसक था मुझे कभी समझ ना आया चार दिवारी में तू तो बहुत पास आई कमवक्त बड़ी मैफिल में तुने हाथ भी न मिलाया और एक यह है कि मेरी तस्वीर को उसने दिवार पे यूँ सजा रखा है मानो जैसे हर राज मुझे से बता रखा है और हाथ तो पकड़ लेती है आज भी वो मेरा बस दिल कहलाए नहीं और लगा रखा एक यह है कि एक जमाना था जब मुझसे भी महबत की गई एक जमाना था जब मुझसे भी महबत की गई पहले मेरे जाम पे जहर मिलाया गया फिर मुझे जीने की दूआ दी ने यह है कि बेवफाई के जमाने में मुझे सिववफा आती है मैं अक्सर अपनी बात खामोशी से कहता हूं वो ठहरी पड़ी लिखी उसे काँ खामोशी समझाती है मिली फुर्सत तो तुझे सब बताऊंगा मिली फुर्सत तो तुझे सब बताऊंगा इश्क फरे दोनों में अंतर समझाओंगा समझ पाओ तो समझो इश्क मेरा समझ पाओ तो समझो इश्क मेरा वरना हाथ की हतेले में इश्क रखूँगा और कहीं चला जाओँगा मिली खुर्शाथ तोपे जो सब बताएं थैंक यू सोमस